अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर आपके पास सऊदीया के लिए कुछ टेक्निकल ट्रेड्स के कल इंटरव्यूज़ हो रहे हैं, उनकी डिटेल शेयर कर दें। जी, सऊदी अरेबिया की एक बहुत मशहूर व मारूफ कंपनी, मशहूर व मारूफ शिरका के लिए हमारे पास इस टाइम पे डिफरेंट ट्रेड्स के वीज़ाज अवेलेबल हैं, जिसमें हमारे पास कारपेंटर हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, प्लम्बर हैं, मैसन हैं, पेंटर हैं, पीस कंट्रोलर्स हैं, वेल्डर हैं। ठीक है, वो तमाम अफराद जिनके पास रिलेटेड एक्सपीरियंस है, वो जो माहिर हैं अपने फील्ड में। ठीक है, कारपेंटर्स, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, मैसन, पेंटर और पीस कंट्रोलर और वेल्डर, वो तमाम अफराद इंटरव्यू के लिए 7 मई यानी कि कल तशरीफ़ ला सकते हैं। सैलरीज में आपको बता दूं, इनकी जो कारपेंटर है उसकी सैलरी जो है वो 1500 रियाल है। ठीक है, इलेक्ट्रीशियन की सैलरी भी 1500 रियाल है, प्लम्बर की सैलरी भी 1500 रियाल है, मैसन की सैलरी भी 1500 रियाल है, और जो बिल्डिंग पेंटर है वो 1200 रियाल है, पीस कंट्रोलर जो है वो 1500 रियाल है, वेल्डर की सैलरी जो है वो आपकी 1500 रियाल है। ठीक है, वो तमाम अफराद जो इसमें अप्लाई करना चाह रहे हैं उनके लिए अहम इतला ये है कि ये 8 घंटे ड्यूटी की सैलरी है, प्लस इसमें ओवर टाइम है। ठीक है, रिहाइश, मेडिकल, ट्रांसपोर्ट आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। ठीक है, फौरी सिलेक्शन है, इंशाल्लाह फौरी तौर पर वीज़ा मिल जाएगा। कल 7 मई को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के हमरा MI हाशमी ओवरसीज़ के रावलपिंडी ऑफिस में तशरीफ़ लाएँ। सर इसमें एज लिमिट क्या होगी? उम्र की हद, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपने किया है। जो एज लिमिट है इसके अंदर, एज लिमिट जो है वो इसकी 35 ईयर्स तक है। 25 साल से 35 साल के बीच के जो अफराद हैं वो काबिल तरजीह हैं, कंपनी उनको तरजीह देगी, उनकी सिलेक्शन जो है वो गारंटेड है। सेल्फ सिलेक्शन है या कोई इसमें डेलीगेशन होगा? सेल्फ सिलेक्शन भी कह सकते हैं, लेकिन जो भी कैंडिडेट्स आएंगे उनका टेस्ट होगा बकाया तौर पे हमारे एक्सपर्ट्स जो हैं, सुपरवाइजर्स हैं, वो उनका टेस्ट इंटरव्यू करेंगे, और जो अफराद टेस्ट इंटरव्यू क्लियर करते हैं इंशाल्लाह ताला उनको हमारी तरफ से वीज़ा मिलेगा। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।